अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू फूड मूड किचन। तो कैसे हैं आप सब लोग। आज फूड मूड किचन में मैं बना रही हूँ बहुत ही ज़बरदस्त और टेस्टी चिकन मीट बॉल पिज़्ज़ा विद कैरामलाइज्ड अनियन। ये हैं पिज़्ज़ा डो के इंग्रेडिएंट्स। आप नोट कर लीजिए। इस पिज़्ज़ा डो से आप 5 मीडियम पिज़्ज़ा बहुत आराम से बना सकते हैं। यहाँ मैंने लिया है 7 कप मैदा, 1 टेबल स्पून मैंने लिया है नमक, 5 टेबल स्पून लिया है मैंने ऑयल, और मैंने लिया है 1 पैक ईस्ट, ड्राई ईस्ट का। अब हम अच्छी तरीके से सारे ड्राई इंग्रेडिएंट्स को मिक्स कर देंगे। पहले मैंने मैदे में डाल दिया है नमक। यहाँ मैं डाल रही हूँ 1 पैकेट ईस्ट, और अब अच्छी तरीके से दोनों चीज़ों को मैं मिक्स कर लूँगी। मैंने इसमें चीनी ऐड नहीं की है। अगर आप चाह रहे हैं डो में चीनी ऐड करना तो 1 टेबल स्पून चीनी इसी स्टेज पे ईस्ट के बाद ऐड कर सकते हैं। मैं नहीं ऐड कर रही हूँ। यहाँ मैंने लिया था 5 टेबल स्पून ऑयल। यहाँ मैं डाल रही हूँ 3 टेबल स्पून ऑयल, और बाकी का 2 टेबल स्पून मैं आपको दिखाऊंगी वीडियो में कि कैसे यूज़ करना है। अच्छी तरीके से मैंने सब चीज़ों को मिक्स कर लिया है। अब मैं इसमें डालूंगी नीम गर्म पानी और आटे को बहुत अच्छे तरीके से गूंद लूँगी। मुझे इस आटे को गूंदने में लगा था तकरीबन 3 कप के करीब पानी। आप अपने हिसाब से पानी को एडजस्ट कर लीजिएगा, कम या ज़्यादा आपका पानी हो सकता है। इस आटे को इस तरह से गूंदना है जिस तरह से हम अपने घर में चपाती का आटा गूंदते हैं। बहुत अच्छा, बहुत बिल्कुल सॉफ्ट। इसको अच्छी तरीके से गूंदेंगे। मैंने पूरा प्रोसेस इसमें रखा है आटा गूंदने का, तो आप उस पूरे प्रोसेस को देखिए और समझिए कि किस तरीके से आटा गूंदना है, कितना नरम और कितना सख्त। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लें, साथ ही जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर लें ताकि आपको मेरी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन फ़ौरन से मिल जाए। और मुझे फॉलो कीजिएगा इंस्टाग्राम पे और फेसबुक पे। इंस्टाग्राम का और फेसबुक का लिंक दोनों डिस्क्रिप्शन में ऐड हुए होते हैं, तो डिस्क्रिप्शन बहुत ज़रूर चेक किया करें। देखिए यहाँ पर जो है वो तकरीबन सारा आटा जो है वो बाइंड हो गया है। पानी डाल डाल के मैंने बाइंड कर लिया है। आपको नज़र आ रहा होगा बहुत थोड़ा सा ही ड्राई आटा रह गया है, वो भी बाइंड हो रहा है आहिस्ता आहिस्ता। ये देखिए यहाँ पे सारा आटा बाइंड हो गया है और आटा जो है वो हाथों पे चिपक रहा है। ये देखें जो ऑयल मैंने बचाया था उसमें से 1 टीस्पून ऑयल करके आप आटे में डालते जाएंगे और इसको इतना अच्छा गूंदेंगे हाथों से मुक्कियाँ लगा लगा के कि ये बिल्कुल चिकना और बिल्कुल फ़ाइन हो जाए, और ये जो आटा आपके हाथों पे चिपका हुआ है वो भी चिपकना बंद हो जाए। इस पूरे प्रोसेस को अच्छे तरीके से देखिएगा और इसी तरीके से आपने अपना आटा गूंदना है, यानी कि जो पिज़्ज़ा डो है उसको गूंदेंगे अच्छी तरीके से। मैंने थोड़ा थोड़ा कर करके सारा ऑयल जो है वो डो में ऐड कर दिया था, जो ऑयल मैंने बचाया था। ये देखें डो बिल्कुल चिकनी हो गई है और जो मेरे हाथों पे आटा चिपका हुआ था वो भी हट गया है। अब इस डो को मैं एक बॉल की शेप में रोल कर लूँगी और फिर मैं इसको रेस्ट करने के लिए रख दूँगी 2 घंटे के लिए, जब तक हम बना लेंगे अपने मीट बॉल्स। अब मैं इसको छोड़ दूँगी 2 घंटे के लिए। नीचे मेरा इंस्टाग्राम लिखा हुआ नज़र आ रहा होगा आप लोगों को, ज़रूर फॉलो कीजिएगा मुझे इंस्टाग्राम पे। ये रहे मीट बॉल्स के इंग्रेडिएंट्स और पिज़्ज़ा टॉपिक के इंग्रेडिएंट्स, दोनों को आप नोट कर लीजिए। ये रही चिकन मीट बॉल्स बनाने के इंग्रेडिएंट्स। यहाँ मैंने ले ली है आधा किलो चिकन, जिसको मैंने धोकर और बोनलेस क्यूब्स में काट के रख लिया है अच्छी तरीके से। और देखें इस तरीके के पीसेस होने चाहिए। 1 टीस्पून मैंने ली है कुटी हुई लाल मिर्चें, 1 टीस्पून नमक और 1 टीस्पून काली मिर्चें मिक्स हैं, 1 टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, 2 हरी मिर्चें, सिरका, चिली सॉस और सोया सॉस तीनों चीज़ें 2-2 टेबल स्पून जाएंगी, और चिली गार्लिक सॉस जाएगा 1 टेबल स्पून। अब हम सब चीज़ों को जो है वो चॉपर में डाल के पीस लेंगे, जो कि हमें मीट बॉल्स बनानी है। मैंने ले लिया है चॉपर, इसके अंदर मैं डाल रही हूँ चिकन, और चिकन के साथ ही मैं इसमें सारे मसाले भी ऐड कर दूँगी। सबसे पहले मैं डाल रही हूँ कुटी हुई लाल मिर्चें, फिर मैं डाल दूँगी काली मिर्चें और नमक, हरी मिर्च डाल दूँगी इसके बाद में, और हरी मिर्च डालने के साथ ही मैं अदरक लहसुन भी डाल दूँगी। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बच्चों को ऐसी चीज़ें बहुत पसंद आती हैं और बड़ों को भी, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अदरक लहसुन मैं डाल दिया है और इसी तरीके से मैं इसको बिल्कुल फ़ाइन पीस लूँगी। ज़रूर ट्राई कीजिएगा मेरी रेसिपी को, और मुझे फ़ीडबैक देना बिल्कुल मत भूलिएगा, कमेंट कीजिएगा वीडियो के नीचे। यहाँ तो मेरा कीमा पिस रहा है, सारा कीमा मैंने पीस लिया है। अब जो है इसके अंदर जो मैंने सॉसेस ऐड नहीं की थी मैं वो ऐड कर दूँगी। सिरका, सोया सॉस, चिली सॉस 2 टेबल स्पून ऐड कर रही हूँ मैं। आप चाहें तो चिकन को पीसते वक्त भी ये सारी सॉसेस ऐड कर सकते हैं, लेकिन मुझे बाद में ही सही लगती हैं तो मैं बाद में ही ऐड कर रही हूँ। तीनों सॉसेस चली जाएंगी 2-2 टेबल स्पून, और एंड में जो मैं डालूँगी चिली गार्लिक सॉस हो जाएगी 1 टेबल स्पून भरकर, और फिर मैं इन सब को अच्छी तरीके से मिक्स कर दूँगी।
और फिर मैं इसको रख दूँगी रेस्ट के लिए, मतलब इसको मैरिनेट करूँगी तकरीबन आधे घंटे के लिए। यहाँ तो मैं मिक्स कर रही हूँ बहुत अच्छे तरीके से सारा कीमा और सारे सॉसेजेस को। यहाँ देखिए मेरा मिक्स हो गया था सारे मसाले कीमे के अंदर। यहाँ मैं ऐड कर रही हूँ, मेरे पास ड्राई हरा धनिया है, सूखा हुआ हरा धनिया है। अगर आपके पास फ्रेश हरा धनिया हो तो जब आप कीमा पीस रहे हो तभी आप उसमें ऐड कर दीजिएगा, मैं बाद में ऐड कर रही हूँ। वैसे अगर आप ना चाहें तो ना भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन टेस्ट बहुत अच्छा आता है इससे। यहाँ तो मैंने बनानी है छोटे छोटे मीट बॉल्स, और साथ ही यहाँ मैंने ले लिया है एक अदद फ्राई पैन। आपको दिखाती हूँ, ये देखें मैंने रख दिया है गर्म होने के लिए। और अब मैं इसके अंदर डाल रही हूँ, फ्राई पैन के अंदर मैं डालूँगी ऑयल। और यहाँ मैंने लिया बारबेक्यू सॉस, वैसे ये ऑप्शनल है। जब मैं अनियन को कैरामलाइज़ करूँगी तो इसमें से हाफ़ टी स्पून बारबेक्यू सॉस मैं अनियंस के अंदर डालूँगी, जिससे बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। पैन गर्म हो गया है, इसमें मैं डाल रही हूँ 3 टेबल स्पून के करीब ऑयल, और इसके अंदर मैं फ्राई करूँगी सारे मीट बॉल्स। और बहुत ज़्यादा ऑयल में मीट बॉल को फ्राई नहीं करना है, एक एक करके मैं सारे मीट बॉल्स डाल दूँगी और फिर इनको हम बहुत अच्छा सा फ्राई करेंगे। ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को, बहुत मज़े की होती है। और आपको अगर ये रेसिपी पसंद आए तो मुझे ज़रूर बताइएगा, फ़ीडबैक दीजिएगा अपना। देखिए मैंने सारे मीट बॉल डाल दिए थे और अब वो बहुत अच्छे तरीके से फ्राई हो रहे हैं। जब वो एक साइड से फ्राई हो जाएंगे तो मैं उनको फ्लिप कर लूँगी, यानी कि दूसरी साइड से भी फ्राई कर लूँगी। मैंने मीट बॉल्स को पलट दिया था, अब वो दूसरी साइड से पक रहे हैं। देखिए इनको मैं बहुत ज़्यादा डार्क फ्राई नहीं करूँगी, वरना तो ये जूसी नहीं रहेंगे। आप देख सकते हैं हल्का हल्का सा कलर आ गया है। मीट बॉल जो है वो मेरे तकरीबन रेडी हो गए हैं। मैं इनको 2 मिनट और फ्राई करूँगी और फिर मैं इनको निकाल लूँगी, और फिर सेम पैन के अंदर मैं अनियन को कैरामलाइज़ करूँगी, लेकिन जो एक्सेस ऑयल है इसके अंदर वो मैं निकाल दूँगी। यहाँ तो मेरे हो रहे हैं। देखिए मैंने यहाँ पर ले ली थी एक बड़े साइज़ की प्याज, इसको मोटा मोटा मैंने स्लाइस कर लिया है। और अब मैं यहाँ पर सेम पैन ले रही हूँ जिसमें मैंने मीट बॉल फ्राई किए थे, उसमें जो एक्सेस ऑयल था वो मैंने निकाल दिया है। ठीक है, आपको पैन धोना नहीं है, उसी में ही आपने अनियन को कैरामलाइज़ करना है, बस एक्सेस ऑयल निकाल देंगे। अब अनियन को आपने इतना फ्राई करना है कि वो थोड़ी सॉफ्ट हो जाए। उसके बाद मैं इसके अंदर हाफ़ टी स्पून बारबेक्यू सॉस ऐड करूँगी। आप चाहें तो ज़्यादा भी ऐड कर सकते हैं, बट इतनी अनियन के लिए हाफ़ से 1 टेबल स्पून बारबेक्यू सॉस काफ़ी है, वरना तो भी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बारबेक्यू फ्लेवर आ जाएगा। अच्छी तरीके से यहाँ तो मेरी अनियन कैरामलाइज़ हो रही हैं। अब मैं आपको दिखा दूँगी कि मेरा पिज़्ज़ा डो कितना राइज़ हुआ और कितना नहीं। देखिए 2 घंटे गुजर गए हैं, पिज़्ज़ा डो मेरा 100% बिल्कुल राइज़ हो चुका है। ठीक है, अब मैं इसको काट लूँगी और फिर मैं आपको इसको सेट करूँगी पिज़्ज़ा पैन में और मैं आपको दिखाऊँगी। देखिए उसमें से मैंने डो को निकाल लिया है, और अब जो मैंने पिज़्ज़ा पैन में रख दिया, इसी पैन के अंदर थोड़ा सा ऑयल लगा के मैं इसको हाथों की मदद से सेट कर लूँगी। मैं इसको बेक करूँगी विदाउट अवन, यानी कि पतीली के अंदर। मैंने पिज़्ज़ा पैन में पिज़्ज़ा डो सेट कर ली है। यहाँ मैंने ली है 1 कप मिक्स मोज़रेला एंड चेडर चीज़, ये वही मेरे मीट बॉल्स हैं। यहाँ मैंने ली है मिक्स हर्ब्स, आप इसकी जगह पिज़्ज़ा ऑरिगेनो भी यूज़ कर सकते हैं, पिज़्ज़ा सॉस एंड मेयोनीज़। अब यहाँ हम पिज़्ज़ा को बेक करने की तैयारी कर रहे हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर पिज़्ज़ा डो के ऊपर डाल दिया है 1 टेबल स्पून मेयोनीज़ और 1 टेबल स्पून पिज़्ज़ा सॉस। अब इन सब चीज़ों को अच्छी तरीके से मैं मिक्स कर दूँगी। आप चाहें तो मेयोनीज़ ना भी लगा सकते हैं, लेकिन मुझे मेयोनीज़ का फ्लेवर अच्छा लगता है तो मैं ऐड कर रही हूँ। आप सिर्फ पिज़्ज़ा सॉस भी लगा सकते हैं, मेयोनीज़ से बहुत अच्छी क्रीमी फ्लेवर आ जाता है। बेस में मैंने डाल दी है थोड़ी सी चीज़, इसके ऊपर मैं लगा दूँगी जो मैंने मीट बॉल्स बना के रखे हैं वो। मैंने मीट बॉल्स को बीच में से 2 टुकड़ों में काट लिया है, क्योंकि वो बहुत बड़े हो रहे थे, तो जो है वो मैं काट के रख रही हूँ। अगर आप पूरा रखना चाहें तो पूरे भी रख सकते हैं। इसी तरीके से मैं पूरे पिज़्ज़ा पे सेट कर लूँगी। देखिए मैंने पूरे पिज़्ज़ा पे मीट बॉल सेट कर दिए हैं। ऊपर से मैं डालूँगी और चीज़, ताकि पिज़्ज़ा चीज़ी बने। चीज़ी पिज़्ज़ा थोड़ा ज़्यादा अच्छा लगता है, तो आप अपने हिसाब से पिज़्ज़ा में चीज़ कम या ज़्यादा कर सकते हैं। ज़रूर ट्राई कीजिएगा मेरा मीट बॉल पिज़्ज़ा, जो कि बहुत मज़े का होता है, तो डू ट्राई दिस रेसिपी। ऊपर से मैं यहाँ पर डाल रही हूँ थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्चें, इससे पिज़्ज़ा का लुक मुझे बहुत अच्छा लगता है, तो खाने में मज़ा आता है। यहाँ मैं डाल रही हूँ मिक्स हर्ब्स, इसकी जगह पे आप पिज़्ज़ा ऑरिगेनो भी डाल सकते हैं। ऊपर से जो है वो मैं अब डाल दूँगी कैरामलाइज्ड अनियन, जो कि मैंने कैरामलाइज करके रखी थी। मैंने पिज़्ज़ा को मैं बेक करूँगी, यानी कि विदाउट अवन, पतीली के अंदर। तो मैंने एक बड़ा सा भगोना ऑलरेडी रख दिया है गर्म होने के लिए, उसके अंदर रखा है मैंने स्टैंड। आप चाहे तो कोई प्लेट भी रख सकते हैं। यहाँ देखिए मैं इसमें शिमला मिर्च नहीं ऐड कर रही हूँ। इस पिज़्ज़ा के अंदर शिमला मिर्च से ज़्यादा ये जो हरी मिर्च मैं लगा रही हूँ ना, मोटी वाली,
थोड़ी, ये बहुत अच्छी लगती है। आप चाहें तो शिमला मिर्च भी रख सकते हैं, मुझे यही हरी मिर्च अच्छी लगती है तो मैं यही वाली हरी मिर्च रख रही हूँ। आप चाहें तो ये रखें या ना रखें, शिमला मिर्च भी रख सकते हैं। मैं इस पिज़्ज़ा को डालूँगी बेक होने के लिए पतीले के अंदर। अभी मैं आपको दिखाती हूँ पतीला। देखिए, ये है बड़ा सा पतीला जिसको मैंने 10 मिनट के लिए मीडियम आंच पे प्रीहीट करने रखा था। मैंने रखा है अंदर स्टैंड। आप चाहें तो कोई प्लेट भी रख सकते हैं स्टील की। मैंने रख दिया है पिज़्ज़ा पैन अंदर। इसको ढक दूँगी और अब मैं आपसे मिलूँगी 40 मिनट के बाद। 40 मिनट गुजर गए हैं और अब हम चेक करेंगे पिज़्ज़ा। ये देखिए, माशाल्लाह से ज़बरदस्त पिज़्ज़ा मेरा बेक हो चुका है। मैं इसको निकालूँगी पतीली से बाहर। देखिए, यहाँ मैंने निकाल लिया है पतीले से बाहर पिज़्ज़ा को। अब मैं इसको काटूँगी और काटने के बाद इसकी मैं आपको लुक दिखाऊँगी कि कितना मज़े का बना है ये। यहाँ मैंने पिज़्ज़ा को कट कर लिया है और अब मैं आपको एक स्लाइस उठा कर दिखाऊँगी कि कितना ज़बरदस्त। देखिए, गरम-गरम पिज़्ज़ा है, बहुत ज़्यादा और बहुत मज़े का बना है। आपको शक्ल से ही लग रहा होगा। ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को, मुझे फ़ीडबैक दीजिएगा। फॉलो कीजिएगा इंस्टाग्राम पर और फेसबुक पे फूड मूड किचन को। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, मुझे दुआओं में याद रखिएगा। फ़ीडबैक देना बिल्कुल मत भूलिएगा, कमेंट कीजिएगा वीडियो के नीचे। अब मैं आपसे लेती हूँ इजाज़त। इंशाल्लाह मिलूँगी किसी और अच्छी सी वीडियो के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।